अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ आपकी मेज़बान तबीबा निदा साबिर फ्रॉम लाहौर। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत के साथ होंगे। जैसा कि विंटर सीज़न जो है वो स्टार्ट हो चुका है और हर दफ़ा की तरह मुख्तलिफ़ किस्म की होममेड रेमेडीज़ और टिप्स आपके साथ शेयर करते रहते हैं। तो आज भी मौसम सरमा की वजह से हो जाने वाली ड्राई कफ़ के लिए अल्हम्दुलिल्लाह मेरा एक मुजरब नुस्ख़ा है जिसको मैं आप लोगों की खिदमत में पेश करने वाली हूँ। इसको अच्छे तरीके से आप लोग ज़रूर देखिएगा और ज़रूर इसके ऊपर अमल करें। आपके घर में बड़े हों, बूढ़े हों, बच्चे हों, जिनको ड्राई कफ़ हो रही हो, खुश्क किस्म की खांसी हो, हर तरह की एंटीबायोटिक यूज़ करने से भी फ़र्क जो है वो ना पड़ रहा हो, तो एक दफ़ा इसको ज़रूर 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 आप लोगों ने आज़मा लेना है। इंशाल्लाह कभी भी नाकाम नहीं होंगे। करना आप लोगों ने क्या है, काकड़ा सिंगी लेनी है। नंबर 2 पे जो हर्ब है जिसका नेम है शक्कर तिगाल। नंबर 3 पर सुंड यानी जिसको हम ड्राई जिंजर भी बोलते हैं। और नंबर 4 पर इसके अंदर जो आप लोगों ने काली मिर्च, ये 4 इंग्रेडिएंट्स हैं जो मैंने आपको बताए। काकड़ा सिंगी, शक्कर तिगाल, सुंड और काली मिर्च, ये हम वज़न लेनी है। बराबर वज़न लेकर इनको पीस लेना है, इसका सफ़ूफ़ तैयार कर लेना है। और जितना ये सफ़ूफ़ हो उसके अंदर आप लोगों ने 3 गुना जो है वो अच्छी क्वालिटी का शहद मिला लेना है। ये आपके पास एक माजून जो है वो रेडी हो जाएगी। इसको इस्तेमाल करने का तरीका ये है कि उंगली के साथ थोड़ा-थोड़ा सा आपने जो है जो भी मुतासरा शख्स है, पेशेंट है, उसको उंगली के साथ थोड़ा-थोड़ा सा चटाना है। तो दिन में 4 मरतबा, 5 मरतबा जो है आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। बच्चों को भी उनकी उम्र के मुताबिक, उनके वज़न के मुताबिक इस्तेमाल करवाया जा सकता है। इंशाअल्लाह चंद ही दिनों के इस्तेमाल से आपको इससे आराम आ जाएगा। मज़ीद गले के ऊपर इस्तेमाल के लिए आप जो है वो अजवाइन का बना हुआ तेल इस सीज़न में ज़रूर इस्तेमाल करें। उसकी भी रेमेडी आप लोगों को हमारे यूट्यूब चैनल पर मिल जाएगी। मज़ीद अच्छी से अच्छी वीडियोस के लिए आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलना, ताकि इसी तरह से आप लोगों की खिदमत में नए से नई रेमेडीज़ और नए से नए नुस्खा जात जो हैं वो लाते रहें और आप लोग इनसे फ़ायदा उठाते रहें। दुआ में याद रखिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।